गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। एक खूबसूरत दिन और खूबसूरत व्लॉग में आप सभी का स्वागत है गाइस। तो आज मैं आपको लेके जा रहा हूँ फॉरेस्ट के अंदर, क्योंकि स्नोफॉल के बाद काफ़ी अमेजिंग लगता है फॉरेस्ट। तो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं अपनी सोसाइटी से शॉर्टकट रास्ता मेरे पीछे देख सकते हैं। तो मैं पहली बार इस रास्ते से जा रहा हूँ गाइस, और मैं आपको दिखाता हूँ ये रास्ता कैसा है। पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ गाइस। ये है यहाँ पर डॉग्स का, जितने भी सोसाइटी में डॉग्स हैं लोगों के पास, तो वो उनको यहाँ पर खिलाने के लिए लाते हैं और पॉटी वगैरह कराने के लिए स्पेशल उन्होंने अलग से यहाँ पर सेपरेट उनका बनाया हुआ है एक्टिविटीज़ के लिए। मैं आपको दिखाता हूँ। ये डॉग्स के खेलने के लिए इन्होंने, ये देखिए गाइस, यहाँ पर ये जंप वगैरह करने के लिए, ये एक्टिविटीज़ के लिए उनके लिए काफ़ी बड़ा एरिया सेपरेट निकाला हुआ है। तो जितने भी हमारी सोसाइटीज़ के लोग हैं अपने पेट्स को लेके यहाँ आते हैं और सेपरेटली वो पॉटी भी अगर करते हैं तो उसको उठा के वो डस्टबिन में डालते हैं, तो बाहर गंदगी भी नहीं फैलती इससे। ये मेरी सोसाइटी का टावर है और यहाँ से मैं इस बीच में रास्ता इन्होंने निकाला हुआ है फॉरेस्ट पे जाने के लिए, और बहुत स्लिपरी है गाइस। ये देखिए पूरा बर्फ़ जम चुकी है, तो थोड़ा सावधानी से चलना पड़ेगा मुझे। और ये रास्ता मेरे लिए नया भी है, तो देखते हैं ये रास्ता कहाँ पे निकालता है मुझे। मुझे थोड़ा सा ऐसे यहाँ से नीचे जाना पड़ेगा, यहाँ से अंदर से निकल के सीधा मैं फॉरेस्ट के अंदर पहुँच जाऊँगा डायरेक्ट। बट ये थोड़ा सा रिस्की पैच है। जब बर्फ़ जम जाती है तो स्लिप बहुत जल्दी होता है, आप देख सकते हैं। सेफली पहुंच चुका मैं इसमें से। सो गाइस, मैं वहाँ से ऊपर से यहाँ से नीचे पहुँच गया फॉरेस्ट के अंदर। और यहाँ पे फॉरेस्ट के अंदर कोई जंगली जानवर या ऐसा कोई आपको नहीं मिलेगा आसपास। आप आराम से, कुछ ज़्यादा अंदर तो नहीं, थोड़ा बहुत 2-3 किलोमीटर फॉरेस्ट में जा सकते हैं। ऐसे कोई जंगली जानवर यहाँ पे नहीं है। बट हाँ, थोड़ी सी आगे जाके घने जंगलों में अगर आप थोड़ा सा अंदर चले जाएंगे तो आपको भालू और लोमड़ी भालू ये सब आपको दिख जाएंगे इजीली। रोड पे आ चुका हूँ गाइस मैं। तो गाइस, मैं फॉरेस्ट के अंदर आ चुका हूँ। यहाँ से स्टार्ट हो जाता है पूरा दोनों तरफ, आप देख सकते हैं कितने सारे पेड़ हैं और सारा वाइट हो चुका है अंदर से। और अभी टेम्परेचर हो रहा है -7। और कोई भी नहीं है, मैं अकेला ही हूँ गाइस यहाँ पे। बिल्कुल शांति अंदर। समर टाइम में गाइस यहाँ पर बिल्कुल सब कुछ घना होता है, एकदम सब हरा भरा, बहुत
ज़्यादा आपको हरियाली दिखेगी अंदर। बर्फ़ वाले टाइम में तो लोग नहीं आते, समर्स में लोग अंदर आते हैं रनिंग वगैरह करने। जो सोसाइटीज़ में लोग रहते हैं वो यहाँ पर अपने डॉग्स के साथ वॉक करने आते हैं और टाइम स्पेंड करते हैं, अपने बच्चों के साथ भी आते हैं काफ़ी लोग। बट अभी तो कोई भी नहीं है यहाँ पे। बहुत ज़्यादा फ्रेश एयर है अंदर, फॉरेस्ट के बिल्कुल अंदर जब आप आ जाते हैं और एकदम शांत माहौल होता है गाइस। काफ़ी ज़्यादा अंदर आ चुका हूँ मैं गाइस, अभी तक मुझे एक भी बंदा नहीं दिखा पूरे फॉरेस्ट में। और ये देखिए गाइस, ये रोड देखिए बिल्कुल स्ट्रेट। सो गाइस, आज का व्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और कुछ कमेंट कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय व्लॉग गाइस। नमस्ते।